भारतीय रेलवे श्री रामायण एक्सप्रेस की शुरुआत करने जा रही है। ये विशेष पर्यटन ट्रेन दिल्ली के सफदरगंज स्टेशन से रवाना होगी। ये 16 दिनों का एक सामूहिक पैकेज होगा, जिसमें भारत में भगवान राम से जुड़े हर महत्वपूर्ण स्थलों की यात्रा कराई जाएगी। इसी पैकेज में श्रीलंका के 4 स्थलों की भी यात्रा कराई जाएगी। दिल्ली से रवाना होने के बाद ट्रेन का अयोध्या में पहला पड़ाव होगा और इसके बाद ये हनुमानगढ़ी, रामकोट और कनक भवन मंदिर जाएगी। ट्रेन रामायण सर्किट के महत्वपूर्ण स्थलों जैसे नंदीग्राम, सीतामढ़ी, जनकपुर, वाराणसी, प्रयाग, श्रृंगपुर, चित्रकूट, नासिक, हम्पी और रामेश्वरम को कवर करेगी। ट्रेन अपनी यात्रा तमिलनाडु के रामेश्वरम में 16 दिनों में पूरी की। इंडियन रेलवे कैटरिंग एंड टूरिज्म कॉर्पोरेशन के मुताबिक टूर पैकेज में धर्मशाला में भोजन, आवास, दर्शनीय स्थलों की सैर की व्यवस्था हो और IRCTC के टूर मैनेजर भी पर्यटकों के साथ पूरे दौरे की यात्रा करेंगे। श्री रामायण एक्सप्रेस ट्रेन में 800 यात्रियों की कुल क्षमता होगी और प्रति व्यक्ति टिकट की कीमत 15,120 रुपए होगी। श्रीलंका दौरे के लिए अलग से शुल्क लिया जाएगा। 5 रात और 6 दिनों के श्रीलंका दौरे के पैकेज की कीमत प्रति व्यक्ति 36,970 रुपए होगी। ऐसे ही मुंबई, महाराष्ट्र और देश की तमाम खबरों को देखने के लिए आपका न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलें।